शहर हैदराबाद में हफ्ते की शाम तकरीबन 7 बजे से कई इलाकों में गरज चमक के साथ तूफानी बारिश हुई। धुआंधार बारिश से सड़कों पर पानी जमा हो गया, जिसकी वजह से गाड़ी चलाने वालों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। कई मुकामात पर बरखी की सरबराही में खलल पड़ा। खैरताबाद, कोठी, सुल्तान बाजार, बेगम बाजार, एबिट्स, नामपल्ली, बशीरबाग, लकड़ी का पुल, सैफाबाद, लिबर्टी, हिमायतनगर, नारायणगुड़ा, टैंकबर्न, नामपल्ली, मेहदीपट्टनम, मलकपेट, दिलसुख नगर, एलबी नगर, वनस्थलीपुरम, हयात नगर, बंजारा हिल्स, पंजागुट्टा, जुबली हिल्स और पुराने शहर के कई इलाकों में बारिश हुई। धुआंधार बारिश से मोटरसाइकिलरां और दीगर अफराद बचने के लिए मेट्रो फ्लाईओवर और दीगर फ्लाईओवर्स के नीचे ठहरे रहे, जिसकी वजह से यहां पर ट्रैफिक जैम हो गई। हैदराबाद के महकमे मौसमियात के अहदेदारान ने आइंदा 2 दिन तक रियासत के मुख्तलिफ मकामात पर शदीद बारिश हो सकती है। बारिश का सिलसिला 23 सितंबर तक जारी रहने का इम्कान है। मज़ीद ताज़ा तरीन खबरों को देखने के लिए आप देखते रहिए फ्लैश 9 न्यूज़। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।